विक्रांत भैरव, काल भैरव और अष्ट भैरव, 64 प्रकार का भैरव, 84 भैरव, उसमें काल भैरव, बटुक भैरव, कपाल भैरव, पाताल भैरव, स्मशान भैरव। तो ये जितने सारे भैरवों का एक एग्जैक्ट स्थान कालपुरुष कुंडली में कहाँ है बताओ। आप अगर आपका राशि क्या हुआ? तो मकर राशि। मकरू हो। मकरू अगर काल भैरव से डरने लग जाए, बटुक भैरव से डरने लग जाए, फिर और कौन संभालेगा काल भैरव को? हैं? और जैसे जनरली वहाँ पर हम लोग मकर राशि के ऊपर माँ काली का एनर्जी को ज़्यादातर देखते हैं, और उसमें कौन सा काली? जो नृसिंह हृदय वास है, ठीक है। लेकिन जब अंदर गहराई में पूरा नक्षत्र पद के अंदर आप उसको डिकोड करने के लिए लगोगे, तभी अंदर का बात आपको पता चलेगा, जो कि वहाँ एनर्जी है काल भैरव का। सब कोई डरो ठीक है, लेकिन मकरू वाले काल भैरव को मत डरो। मकरू बुलाए काल भैरव को, जितना स्पीड में आते हैं विद इन ए सेकंड, और काल भैरव को समझते नहीं हो, बोल के डरते हो। है विकटाल रूप, ठीक है उग्र रूप, नो डाउट, लेकिन उनका जो अक्षरिक बीजाक्षरिक अर्थों को अगर समझते हो, तो मकर के ऊपर कोई दया करने वाला है तो काल भैरव है। और भैरव का कोई भी फॉर्म, और अगर देखो भैरव का काम क्या है, जनरली भैरवम क्षेत्रपालम। हाँ, क्षेत्रपाल। मकर वालों का काम क्या है? 10th हाउस, मान सम्मान का रक्षा। मकर के साथ जो लगता है उसका मान सम्मान का हानि होता है, क्योंकि वो हाउस कालपुरुष कुंडली का मान सम्मान, कैरियर, जॉब, कर्म, और मकर को एक प्रकार का भृत्य भी कहा गया है। जैसे आप आए हो ना मेरे को सेवा करने, बोले आपका सेवा में आए मला वाला पिना के मिठाई उठाई खिला के है महाकालेश्वर में भोलेनाथ आपको भेज दिया। तो ऐसे कंडीशन पे आप कौन हो? आप हमारे भैरव हो। अच्छा। जितना मकरू को अगर उनका एनर्जी को समझोगे, मकर का एनर्जी, तो दैट इज़ मुख्यतः काल भैरव का ही शक्ति से इनका परिचालना होता है। ये माँ काली का सेवक होते हैं, महाकाल का सेवक होते हैं। महाकाल महाकाली, दक्षिणेश्वर शिव दक्षिणा काली। कितना शिव बोले यहाँ पर आप? उज्जैन में कितने शिव बोले? शिव जी का आधार कार्ड नंबर मेरे को दिखा रहे थे ना, 84 नंबर, टोटल 84 शिव जी हैं। अच्छा, और उधर कितना कोस का यात्रा है? 100 किलोमीटर हो जाती है। वो तो 100 किलोमीटर यहाँ का। कृष्ण भगवान का उधर वो जो कितना कोस का परिक्रमा होता है? 84 कोस। हेलो, 84 कोस का और 84 शिवलिंग, लिंक देख लो। तो जितना यहाँ पर हैं उतना भैरव है। लेकिन शास्त्रोक्त तो मुख्य तो 8 भैरव को अष्टकाली के साथ दिया गया है। और कितने शक्तिपीठ हैं? 52। तो 52 शक्तिपीठ में 52 को दिया गया है। कितने योगिनी हैं? 64। तो 64 भैरव के बाद बताया गया। कौन सा भैरव किस काम में लगता है? जब हम लोग जैसे 10 महाविद्या का करते हैं, कालिकादि 10 महाविद्या करते हैं, नवग्रह में कालिकादि 10 महाविद्या लगता है, तो उतना भैरव को भी देना पड़ता है। भैरव बलि के लिए हमारा पंडित मास्टर है, फटाफट देता है। कभी कभार मैं भी हिलता हूँ, लेकिन ये एकदम स्मूथली देता है, बढ़िया देता है। भैरवों को जब आप दीप बलि देते हो नहीं, और उड़द चावल, दही उड़द चावल का
और बड़े जिलेबी, बतासे लौंग। हाँ कुछ लोग यहाँ पर दारू, सिगरेट, पान, बीड़ी, खैनी वगैरह देते हैं, जी। वो वाम साधना में आता है। हम लोग का दक्षिण साधना में आता है। वाम साधना तुरंत रिजल्ट करेगा, दक्षिण साधना लेट में करेगा, लेकिन परमानेंट करता है। वाम तो चलिए वो तो मैटर नहीं है, वो तो अभी साधना सिखाना नहीं है, लेकिन आपको ये बता दूं कि आप जो बोले कि हमको डर लगता है काल भैरव से, भैरवी, पाताल भैरवी से, पाताल भैरवी से तो एकदम नहीं डरना चाहिए। नहीं, किसी भी भैरव को डरने का कोई आवश्यकता नहीं है। और सबको अगर कोई गलत करे तब ना भैरव कुछ करेगा। आप अगर उसको एक्टिवेट करते हो कोई आपका स्वार्थ पूर्ति के लिए, या किसी का नुकसान पहुंचाने के लिए, या कोई द्रव्य प्राप्ति के लिए, लेकिन अगर आपके अंदर ये समझ में आ गया है क्या मैं हिसाब दूं राखों का ढेर का, अगर ये कंक्रीट दिमाग में घुस चुका है कि ये धरती में जो कुछ देख रहे हो, घर द्वार, जमीन, बाड़ी, पैसा, मकान, बीवी, बच्चा, घर, संसार, रुतबा, मान, प्रतिष्ठा से लेके भूमि, भवन, वाहन, माता, सुख, मन और मान, सम्मान, और जो कुछ, जो सोना, चांदी, रूपा, हीरा, मोती, माणिक्य इत्यादि इत्यादि, जो कुछ संसार में जिसका बहुत कीमती है, अगर जिस दिन आपको सच में दिख जाए कि ये तो राखों का ढेर का, क्या मैं हिसाब दूं, और जिस दिन से भगवान के पास मांगना बंद हो गया कि घर दे दे, गाड़ी दे दे, बिच्ची दे, बीबी दे दे, बच्चा दे दे, जिस दिन प्रैक्टिकली खत्म हो, कुछ नहीं चाहिए प्रभु, दर्शन दे दे। ये धरती में जन्म हुए हैं, बिना दर्शन का नहीं जाना चाहते। बाकी तो पैसा, रुपया, ओहदा आने जाने वाले हैं। तुम मिल गए तो सब मिल गया, तुम मिल गए सब मिल गया, और उससे ज़्यादा कुछ नहीं है ना। तो फिर कोई भैरव, भैरवी, किसी को डरना नहीं। और मज़ेदार बात जानते हो, जिस दिन आपको पता चलता है कि क्या मैं हिसाब बताऊं तुम्हें राखों का ढेर का, तो भोलेनाथ और राख ला के डाल देता है। पकड़ राख, बैठे रहो, क्या चाहिए, क्या चाहिए भी नहीं पूछेगा। मैं देखा हूँ जिस दिन नहीं चाहिए और ये प्रैक्टिकली समझ में आ गया, कुछ नहीं चाहिए, उस दिन देखना सब आके आपके द्वार के पास, आप भगाओगे, ले जा ले जा ले जा, नहीं चाहिए। तो भैरव को पहले आपको उसका ज्ञान समझना है, हालांकि बहुत लंबा विषय है। यम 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 यक्ष रूपम दस दिश, तो जो भूमिकंपायमानम दस दिश वेदितम भूमिकंपायमान, पहला इस लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है, यम यम यम। दूसरा सम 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 संहार मूर्तिम, सिर मुकुट जटा, तो क्या है, संहार मूर्ति। और यक्ष रूपम, तो संहार, किसका संहार करने वाला, जो डर रहे हो आप ना, ये जितने सारे है। तो दम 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 दीर्घकारी, दीर्घकार्यम, बहुत विशाल, विशाल नेत्रम। इनका अर्थ को समझ जब जाओगे तो आपके अंदर का रहने वाला जो अहंकार है, आपके अंदर रहने वाला जो गलत, कलुष, कलमस इत्यादि का, क्या बोला, पम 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 पापनाशम प्रणमत सततम भैरवम क्षेत्रपालम। और जब तक पाप का नाश नहीं होता है तब तक कोशिश करके भी कुछ मिलने वाला। तो सबसे ये जो एनर्जी है, ये एनर्जी जैसे काली माता को बताया गया कि काली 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 महाकाली, काली के पापनाशिनी, सर्वानंद करे देवी। तो काल भैरव का भी एग्जैक्टली वही ऊर्जा है, इसलिए डरने का कोई विषय नहीं। मैं तो हर दिन उनका अष्टक से लेके, स्तोत्र से लेके, मंत्र का जप, हर दिन, कभी नागा नहीं। इसलिए आपको कभी भी किसी भी कीमत में काल भैरव को डरना नहीं है।
हाँ, कभी कभार क्या होता है ना, जो लोग उस एनर्जी के साथ बहुत हाईली कनेक्टेड होते हैं, तो ऐसे ऐसे होने से अंदर थोड़ा सा खोलता है। रम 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 रक्त वर्णम जहाँ बोलते हो, अंदर से पिघल जाता है, ठीक है। और घंग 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 घोष घोष घट घट, इसका इनका जो एनर्जी है, इन शब्दों का, इन अक्षरों का, कम कम कम, ये जब आपका उच्चारण होगा अंदर से, हर एक बीजाक्षर, हर एक अक्षर मंत्र आपके अंदर का उन बिंदुओं को, काल भैरव का जो स्पेशली खेल है हमारे शरीर में, शरीर का आंतरिक शक्ति का रक्षा करना। आपको किसी को भी आपके ज़िंदगी में नेगेटिव एनर्जी को घुसने ही नहीं देगा। आप जितने धरती में पागल देखते हो, या सोचो किसका बीवी पगली हो गई है, मारपीट, धूम धड़का, अशांति, उग्रता, या किसी के घर में अशांति, दारू, मतलब सब नेगेटिव ऊर्जा, या बच्चे बात नहीं मानते वगैरह वगैरह, जो कुछ भी। हाँ, ये मना किया गया, काल भैरव को घर में नहीं करना, काल भैरव का मूर्ति नहीं रखना वगैरह वगैरह, सब मना किया गया। और कोई, मैं किसी को भी नहीं कहता हूँ कि ला के घर में मूर्ति रखो, फोटो रखो, या अगर यहाँ स्थापना कर लिया, यहाँ स्थापना कर लिया, आँख बंद करते हुए आपको दिख दिया, तो आप जैसे बोले ना, चावल लेके जाओगे तो आपको बता देता है कि क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, कब हो जाएगा। ये चिदाकाश में काल भैरव सब कुछ, कपाल भैरव, पाताल भैरव, पाताल भैरवी, ठीक है। और अभी कौन सा भैरव बोले? काल भैरव, पाताल, विक्रांत भैरव, विक्रांत भैरव। तो अगर आप निष्काम भाव से, भक्ति भाव से जाते हो, कुछ डरने का बात नहीं है। बल्कि मैं बताता हूँ, मैं जब ये पाठ करता हूँ, एक सीक्रेट बात बता देता हूँ। मेरा पिताजी थोड़ा सा इसका विरोध थे। बोला फिर माँ काली का क्यों पूजा करते हो, तो अगर काल भैरव नहीं करोगे तो मेरे पिताजी क्या सब, ये नहीं, कोई बात नहीं। तो हमारे पूजा घर में मैं यहाँ बैठ के मेरा पाठ हवन करता हूँ, और सामने वो कर रहे थे, तो यही वाला स्तोत्र पाठ कर रहा, थरथरा गए। अच्छा, ये हिट हुआ उनको, अच्छा। उठ के भागे। बोला अच्छा ऐसा होता है? बोला हाँ ऐसा होता है। ये इसका जब पाठ होता है ना, तो सारे रोंगटे यूं यूं खड़े हो जाते हैं। मैं जब उधर उज्जैनी से, मेरे उज्जैन काल भैरव महाकाल में मेरे को घुमाए ना, मेरे सारे रोंगटे रोंगटे सब खड़े हो गए थे। अच्छा। हाँ, एकदम पूरा अंदर कंपायमानम, ठीक है, कंग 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 कंपायमानम हो रहा था अंदर। तो मैं अपने को कंट्रोल कर रहा था। लेकिन इसमें आपको, और ये है क्या, कंट्रोल स्विच। और ये अगर आप महाकाल के नगरी में रहते हो और काल भैरव को डरते हो, बिना काल भैरव का शिव साधना, काली साधना और प्राप्ति, अगर संसार का राख चाहते हो, तो बिना उसका आपको कुछ नहीं मिलेगा, वहीं चक्कर में फंसे रहोगे। इसको और अच्छा से समझोगे, काल भैरव इज़ द ओनली एनर्जी जो आपको आपके काल के जो चुंगल में, जो कोलू का बेल में घुस रहे हो ना, संसार का, पुनरपि जननम पुनरपि मरणम जननी जठरे पुनरपि शयनम, इस चक्र से फेंकता है, आउट करता है। और हर एक प्रकार का रक्षा, आप कहीं भी जाते हो, तो मैं तो मार्शल आर्टिस्ट हूँ, कराटे वगैरह करता हूँ, तो कहीं भी आगे जाता था तो मैं कई सारे अस्त्र शस्त्र लेके चलता था। मार्शल आर्ट वेपन्स करीब करीब 25-30 वेराइटी का रहता है, कि ऐसा ऐसा अस्त्र है जिसको कि आप 1 मिनट में 60 आदमी को भी मार सकते हैं। अच्छा, ठीक है। तो उस समय उम्र कम था, लेकिन जब से ये भैरव बाबा मतलब वो एनर्जी का अनुभव होने लगा, फिर कोई अस्त्र शस्त्र जरूरत नहीं है। अच्छा, क्योंकि आपको शक्ति साथ में देती है। नहीं, वो आने से पहले वो समाधान करता है। अच्छा। हाँ, ट्रेनिंग कराएगा, ट्रेनिंग तो कष्ट लगेगा। अभी जैसे मेरे पास बच्चे लोग आए हुए हैं, वहाँ हैं, तो ट्रेनिंग तो होता है, और ट्रेनिंग में कष्ट कैसे नहीं होगा, है ना। तो ट्रेनिंग देते हैं। जैसे हम अभी आए यहाँ, तो मेरा तो रेगुलर प्रैक्टिस रहता है कि सुबह 3 बजे 4 बजे उठ के पूजा पाठ ध्यान जप,
लेकिन अगर आपको रात भर सोने ही नहीं मिले और सब दुखी हो जाए, भोलेनाथ अगर परीक्षा लेता है, बहुत आराम में आता है, एसी फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास वाला है तुम, परीक्षा दे देगा ना। हाँ, परीक्षा दी हैं? परीक्षा दी आपने। हाँ, वहीं से भाग जाते तो, हाँ, भाग जाते तो हाँ। फेल। बोला कष्ट को स्वीकार करके आओ। और तुम जो कह रहे हो ना कि रात को 1 बजे से तो यहाँ लाइन लगाना है, और तुम अगर आराम खोजोगे तो ठीक है, लेकिन हर जगह में रक्षा करने वाला